मान लीजिए आपको खाना खाने के बाद डकार आए, मतलब बेलिचेस। तो आप सोचते होंगे कि हमें डकार क्यों आती है। तो पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे इस वीडियो में, प्लीज स्किप करके मत जाना इस वीडियो को। पहला कारण ये होता है, जब आप खाना खाते समय अपने माउथ को ओपन करते हैं तो बहुत सारी जो हवा होती है आपके पेट में चली जाती है। ये इसके कारण हमें डकार आती है। दूसरा कारण ये होता है, डाइजेशन खराब होने के कारण कब्ज या बदहजमी की प्रॉब्लम हो जाती है। इसके कारण हमारे पेट में गैस बनने लगती है। तो इसके इसके वजह से हमें डकार आती है। डकार को कहते हैं बेलिचेस। ये वर्ड ध्यान रखिए, डकार को कहते हैं बेलिचेस इंग्लिश में। तो अगर दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ। हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।